أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في ميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم گرامی قدر حاضرین مجلس اسٹیج پر موجود علماء کرام اساتین امت اور امت کی مائیں اور بہنیں اور وہ طالبات جنہوں نے بخاری شریف کو شروع سے اخیر تک پڑھا ہے میں آپ سب لوگوں سے مخاطب ہوں چونکہ جلسہ کافی دیر سے چل رہا ہے اور آپ حضرات میں تقریریں سن سن کر باتیں سن سن کر اپنے اندر اکتاہٹ محسوس کر لی ہے میرا ارادہ اس جلسے میں آنے سے پہلے یہ تھا کہ یہاں سب سے اچھا مجمع ہوتا ہے اور اچھے لوگ جمع ہوتے ہیں اور ایک بڑی تعداد میں جمع ہوتے ہیں تو میں اس حدیث شریف کی تشریح نہایت تفصیل سے کروں گا اور نہایت تفصیل کا مطلب یہ تھا کہ 2.5 سے 3 گھنٹے لگیں گے لیکن معلوم ہوا کہ نہیں جلسہ بہت طول پکڑ چکا ہے اس لیے بات کو نہایت اختصار کے ساتھ ہی پیش کرنا ہے بھائیو مجھے آپ کی پریشانی کا احساس ہے اس لیے میں چند منٹوں میں اپنی بات کو مکمل کروں گا اس کے بعد ہم سب مل کر کے بارگاہ رب العالمین میں ہاتھ اٹھائیں گے اور اللہ تعالی کی رحمتیں مانگیں گے انشاءاللہ تعالی میں بہت ٹھہر ٹھہر کر کے اردو بول رہا ہوں اور اس امید میں کہ میری باتیں آپ سارے حضرات سمجھ رہے ہوں گے میں واضح کر دوں کہ چند منٹ کا مطلب چند ہی منٹ ہے ایک مقرر صاحب کی تقریر میں سن رہا تھا طالب علم تھا مدرسے میں تو انہوں نے کافی دیر گفتگو کی تقریباً آدھے پون گھنٹے کی گفتگو ہو گئی ان کی اس کے بعد کہا کہ میں صرف آخری بات بیان کر کے اپنی بات ختم کر رہا ہوں اور وہ بہت مختصر ہے تو میں بیٹھ گیا مجھے ایک کام تھا لیکن میں بیٹھ گیا اب میں بیٹھا رہا تو وہ بات ان کی پون گھنٹے میں پوری ہوئی کاہے کہ جب انہوں نے بیان کرنا شروع کیا تو اس بات کو چھوڑ دیا اور اپنی طرف سے دوسری تیسری چوتھی پوری دنیا کی کہانی درمیان میں لے آئی اور پھر اس بات کو آخر میں چند لفظوں میں پورا کر کے تقریر ختم کر دی تو اس وقت مجھے احساس ہوا
کہ سچائی کی دعوت دینے والے مقررین ہیں، امت کو سچی بات سمجھانے والے، اللہ کی کتاب سچی ہے مان لو، اللہ کے نبی کی بات سچی ہے مان لو، بزرگوں کا قول سچا ہے مان لو، آخرت سچی ہے مان لو، قیامت سچی ہے مان لو، جنت حق ہے مان لو، اور جہنم حق ہے مان لو، قبر کا عذاب حق ہے مان لو، یہ سمجھانے والے ہیں اور خود جھوٹ بول رہے ہیں۔ اس لیے ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بات ہمارے مدرسوں کے اسٹیجوں پر ہے، یونیورسٹی کے اور کالج کے اسٹیجوں پر نہیں۔ وہ لوگ اکٹھا ہوتے ہیں اور معلوم ہے کہ یہ پروگرام 40 منٹ چلے گا، تو ان کا پروگرام 41 منٹ اتفاق سے چلتا ہے، 40 پہ ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ کہہ دیا گیا ہے کہ آپ کو 5 منٹ دیا گیا ہے، تو سامنے والا 4:30 پہ ختم کر دے گا اپنی گفتگو۔ ہم لوگ مجمع کو دیکھ کے، ماحول کو دیکھ کر کے اپنی بات کو بڑھاتے چلے جاتے ہیں۔ مجمع جب راضی نہیں ہے سننے کے لیے تو کیوں سنا رہے ہو؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو ایک بات بولنے کے لیے کبھی کبھی 3 مرتبہ متوجہ کرتے تھے۔ ایک صحابی ہیں حضور کے ساتھ، غالباً حضرت جابر ہیں، سواری پر بیٹھے ہوئے ہیں، حضور مخاطب ہیں، جابر جی حضرت یا رسول اللہ، تو ایک بات کہنا چاہ رہا ہوں، جی فرمائیے۔ پھر کہتے ہیں کیا جابر تم توجہ سے ہو، متوجہ ہو میری طرف؟ جی حضرت۔ فرمائیے یا رسول اللہ۔ تو جب مکمل توجہ ہو گئی تو حضور نے ایک بات ارشاد فرمائی تاکہ وہ بات دل میں بیٹھ جائے۔ ہمارے یہاں ہے کہ مجمع چاہے سویا ہوا ہو، ایک جلسے میں گیا تو معلوم ہوا کہ جلسہ بڑی دیر سے چل رہا ہے اور سامنے سارے لوگ سوئے ہوئے ہیں، ایک آدھ کہیں کہیں کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور مقرر صاحب کی تقریر ایسی ہو رہی تھی جیسے ہر آدمی مخاطب ہو کر کے سن رہا ہو۔ تو غلط ہے، جتنی طلب ہو، جتنی پیاس ہو، اتنا ہی پانی پلانا چاہیے۔ پیاس نہیں ہو تو پانی پلائیں گے طبیعت خراب ہو جائے گی، اور اگر پیاس سے زیادہ پانی پلائیں گے تب بھی طبیعت خراب ہو جائے گی۔ اس لیے جتنی پیاس ہو اتنا ہی پانی پلانا چاہیے۔ میں آپ کے سامنے اس حدیث سے متعلق چھوٹی چھوٹی 3 باتیں بیان کروں گا۔ سب کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں ہر عمل قابل قبول نہیں، صرف وہ عمل قابل قبول ہے جس عمل کو صرف اللہ واسطے کیا گیا ہو۔ اس بات کو امام بخاری نے پہلی حدیث شریف میں بیان فرمایا ہے، انما الاعمال بالنیات، انما الاعمال بالنیات کا ترجمہ ہے یقیناً سارے اعمال صرف نیت سے معتبر ہوتے ہیں، یقیناً سارے اعمال صرف نیت سے معتبر ہوتے ہیں، بالنیات سے پہلے معتبرت محذوف۔ لوگوں نے بہت ساری ترکیبیں کر رکھی ہیں، ثواب اعمال نیت پر موقوف ہے، کچھ اور کچھ اور، لیکن میں جو ترجمہ کر رہا ہوں وہ آپ یاد رکھیں گے، اعمال نیت سے معتبر ہے، اور نیت صحیح نہیں ہے تو وہ معتبر نہیں ہے۔ مقرر تقریر کرنے کے لیے آیا اور اس کی نیت ہے کہ اس تقریر کی وجہ سے مجھے ہدیہ ملے گا، تو اب اس کی تقریر اللہ کے یہاں خزانے میں جمع نہیں ہوگی۔ کاہے؟ نیت ٹھیک ہے، ہدیہ ملے گا، وہ ملے گا اور وہ لے کے چلا جائے گا، گویا کہ دنیا ہی میں اللہ نے دے دیا۔ ایمان ضروری ہے اور خلوص ضروری ہے۔ ایک کافر ہے، اس نے صدقہ کیا تو اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ اسی دنیا میں دے دیں گے، اس کے مال کو بڑھا دیں گے، اس کی صحت کو بڑھا دیں گے، یہی دے دیں گے، وہاں نہیں ملے گا۔ کاہے؟ ایمان نہیں ہے اور خلوص نہیں ہے۔ تو مومن کے اندر ایمان ہے، خلوص نہیں ہے، اعمال وہاں نہیں پہنچیں گے۔
कौन सा अमल पहुंचेगा जो बहुत ज्यादा खुलूस पर मबनी हो, वो अल्लाह के यहां पहुंचेगा। वो कौन सा अमल होता है? नफली अमाल, जो बगैर किसी के बताए हुए किए जाते हैं, ना वो काम जो अल्लाह के सामने पेश करना है, वो बंदे को नहीं बताना है। हजरत शेखुल इस्लाम मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह अपने उस्ताद हजरत शेखुल हिंद महमूद हसन गंगोही रहमतुल्लाह अलैह के साथ माल्टा की जेल में थे, सब जानते हैं। तो माल्टा की जेल में अंग्रेजों ने हजरत शेखुल हिंद को तहखाने में ले जा करके सवालों जवाब करके, तफ्तीश करके और सजाएं दे करके बहुत परेशान किया। इतना परेशान किया कि हजरत की कमर पे गोश्त ही नहीं था, इतने लोहे गर्म करके दागे गए कि हजरत की कमर पे गोश्त ही नहीं था। हजरत ने अपने शागिर्द को बुलाया कि देखो बेटा, सिर्फ तू ऐसा बच्चा है, मेरा शागिर्द है, बच्चा नहीं वो तो बड़े थे, कि जो इस राज को जानता है कि अल्लाह के लिए हिंदुस्तान को अंग्रेजों से खाली कराने के लिए मुझे ये सजा दी गई है जेल में कि मेरी कमर पे गोश्त ही नहीं है और जख्म ठीक हो गया है। हजरत से वादा कर लिया कि मैं किसी को नहीं बताऊंगा, लेकिन जब वफात के बाद देवबंद में गुस्ल दिया जाने लगा तो दूसरे लोगों ने, दूसरे शागिर्दों ने, हजरत मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब और दीगर कई शागिर्द थे, उन्होंने देख लिया कि हजरत की कमर पे जैसे हाथ रखा तो हड्डी हड्डी है। तो हजरत शेखुल इस्लाम ने कहा, रोने लगे, कहा कि हजरत ने कहा था मुझे कि किसी को नहीं बताना, इसलिए मैंने आप लोगों में से किसी को नहीं बताया। अंग्रेजों ने सजा दे दे करके हजरत के जिस्म से गोश्त को खत्म कर दिया। वो अमल जाहिर नहीं करना चाह रहे थे, काहे अल्लाह के लिए किया था। आज हम एक अमल करते हैं, जाड़ा आ गया कंबल बांटने के लिए आते हैं, अब फोटो बनाते हैं, वीडियो बनाते हैं और उसको वायरल करते हैं। अब एक गरीब आदमी जिसको जाड़ा लग रहा था, कंबल की जरूरत थी, पूरी दुनिया उसे देख रही है और ये देख रहे हैं कि ये कंबल मिल रहा है। अब उसको मालूम हो गया, किसी ने बताया कि तुम्हारे फना रिश्तेदार ने देख लिया, फना समझी ने देख लिया, फना कुटुंब ने देख लिया। अब वो आदमी शर्म से पसीना पसीना हो रहा है कि वो ऐसे ही मैं मर जाता तो अच्छा था, बगैर कंबल के मर जाता तो अच्छा था, क्यों मैंने कंबल ले लिया। तो ये अमल अल्लाह के दिखाने के लिए नहीं है, बंदों के दिखाने के लिए, और बंदों के दिखाने के लिए फोटो खींचा उसको भेजा तो तुमको यही मिल गया, वहां नहीं जाएगा ये अमल। समझो कयामत का दिन कैसा दिन होगा, हर आदमी परेशान होगा। उस परेशानी के आलम में इसका कौन सा अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद हो जाएगा, कुछ नहीं कहा जा सकता है। एक आदमी होगा मैदान महशर में, वजने आमाल हो रहे होंगे, तराजू हो रखी हुई होगी, तोला जा रहा होगा, तो एक आदमी के पास सिर्फ गुनाह, सिर्फ गुनाह, सिर्फ गुनाह। अब एक पंडे में रख दिया और सारा गुनाह टाल के इतना बड़ा गुनाह हो गया। अब नेकी कुछ भी नहीं है। अल्लाह पूछेंगे, ऐ बंदे क्या इस गुनाह को तुमने किया था? जी अल्लाह हमने किया था। तो क्या मैं तुमको अगर इस गुनाह की सजा दूं तो मैं जालिम होऊंगा? नहीं अल्लाह, आपको इंसाफ करेंगे, मैं तो सजा का मुस्तहिक हूं। तो एक पर्ची उसके दूसरे पर्दे में आ जाएगी और वो पर्ची आते ही गुनाह का पर्दा ऊपर हो जाएगा और वो पर्ची नीचे चली जाएगी। पूछेगा, या अल्लाह ये क्या है, ये कौन सा नेक अमल है? अल्लाह ताला कहेंगे कि ऐ बंदा, तूने अकेले में एक मर्तबा कहा था अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह
واشهد ان محمدا عبده ورسوله. वो तुम्हारा नेक अमल मेरे पास रखा हुआ था, वो नेक अमल आज तौलने में एक तराजू के दो नेकी वाले पल्ले में रख दिया गया, जिसकी वजह से सारे गुनाह तुम्हारे माफ हो गए. एक दूसरा बंदा आएगा, उसका भी हाल ऐसा ही रहेगा, सारी नेकियों सारी बुराइयां सारे गुनाह पाप सब एक पल्ले में रखे हुए होंगे, और वो पसीना पसीना हो रहा होगा और कांप रहा होगा कि अब तो जहन्नम में जाना ही पड़ेगा. अचानक एक मिट्टी, इतनी सी मिट्टी ऊपर से आएगी और उसके नेकी वाले पर्दे में रखी जाएगी. अब उस मिट्टी का वजन इतना ज्यादा हो जाएगा कि सारे गुनाह के साथ जो पर्दा होगा वो ऊपर हो जाएगा. वो बंदा बड़ा खुश होगा और कहेगा कि परवरदिगार आलम ये क्या है, इस मिट्टी में कौन सी चीज है, ये न तो लोहा है और न तो पीतल है, तांबा है न फौलाद है, इसमें क्यों इतना वजन हो गया. तो अल्लाह ताला की तरफ से एक आवाज देने वाला आवाज देगा, ए बंदे तूने एक मुसलमान की कब्र पे मिट्टी डाली थी, वही मिट्टी तुम्हारा तुम्हारी नेकी है, बकिया सारी बुराई है, उसके सारे गुनाह माफ हो जाएंगे एक नेक अमल की वजह से जो अल्लाह के लिए उसने किया था. तीसरा वाकया लिखा हुआ है, एक बंदा ऐसा ही होगा और मायूस हो गया होगा, कोई नेकी उसके पास नहीं होगी और गुनाहों के पर्दे में गुनाह भरा हुआ होगा. एक बड़े नेक बड़े बुजुर्ग नूरानी चेहरे वाले तशरीफ लाएंगे और एक छोटी सी पर्ची लेकर के नेकी वाले पर्दे में रख देंगे. उस पर्ची का इतना वजन होगा कि सारा गुनाह का पर्चा गुनाह का पर्दा ऊपर हो जाएगा, सारे गुनाह उसके माफ हो जाएंगे. अब ये आदमी खुश होगा कि भाई आप तो बड़े नेक आदमी है, कौन है बताइए. तो वो कहेंगे मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह हूं, खातमुन नबीयीन हूं. तुमने एक बार दुरूद शरीफ पढ़ी थी अपने दिल से, ये दुरूद शरीफ मेरे पास महफूज थी, फरिश्ते ने मेरे पास पहुंचा दिया था. तो जब तेरा मामला फंस गया तो मैंने देखा कि ये तुम्हारी नेकी भी तो तोलनी चाहिए, ये नेकी इस नेकी की वजह से तुम्हारे सारे गुनाह माफ कर दिए गए, जन्नती हो गया. तो छोटे छोटे अमल को भी छोटा नहीं समझना चाहिए, क्योंकि अल्लाह की रहमत बहाना ढूंढती है, रहमत हक बहाना नहीं जोए, रहमत हक बहाना नहीं जोए. अल्लाह के यहाँ पैसे का काम नहीं होगा. एक आदमी बहुत बड़ा मालदार है, कानून है, उसका सारे उसकी सारी दौलत नाकाम हो जाएगी. कुरान पाक की आयत है, तफसील नहीं करूंगा मैं. पूरी जमीन की दौलत एक इंसान देना चाहेगा जहन्नम से बचने के लिए, रद्द कर दिया जाएगा, कबूल नहीं किया जाएगा. अल्लाह फरमाते हैं वनज़ाउल मवाज़ीनल क़िस्त लियौमिल क़ियामा, हम कयामत के दिन तराजुओं को रखेंगे इंसाफ के साथ. दूसरा तर्जमा, इंसाफ कायम करने के लिए तराजू रखेंगे. जब अल-किस्ता पढ़ेंगे मफूले लहू हो गई. और आगे है बाब का दूसरा जुज है कि इंसानों के आमाल तौले जाएंगे, इंसानों के अकवाल उनकी बातें जो नेकियां हैं जो तस्बीहात पढ़ी हैं ये सब तौली जाएंगी. हजरत मुजाहिद इरशाद फरमाते हैं कि किस्तास और कुस्तास के माने हैं इंसाफ अदल, लेकिन ये अरबी जबान नहीं है, रूमी जबान है. कुरान पाक में गैर अरबी जबान भी के अल्फाज भी इस्तेमाल हुए हैं.
अल्लामा सुयूती ने एक किताब लिखी है कि 125 अल्फाज हैं जो अरबी नहीं है और कुरान में इस्तेमाल हुए हैं। हम खुशनसीब हैं हिंदुस्तान के कि हमारे यहाँ के 3 अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं कुरान पाक में। हमारे यहाँ के 3 अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं कुरान पाक में। गरज ये कि बात फैल जाएगी। अल्किस्त, अगर ये बाब जरब यजरेबो से है, कसता यक्सतु किस्तन, तो इसके माने है जुल्म करना, तो कासतुन के माने होगा जालिमुन। और अगर ये बाब इफाल से है, अक्सत युक्सतु इक्सातन, तो इसके माने होंगे इंसाफ करना, तो किस्त के माने इंसाफ करने वाला। या यूं कहिए कि किस्त ये बाब इफाल से जो मुक्सित आता है, तो गोया के बाब इफाल के मस्दर इक्साद का जो माने है वही किस्त का माने होगा। उसी को कहते हैं कि किस्त ये मुक्सित का मस्दर है जिसके माने आदिल के हैं और कासिद के माने तो जादिल के आते हैं। इमाम बुखारी कहते हैं कि हमसे बयान किया अहमद इब्ने अशकाब ने, और वो कहते हैं कि हमसे बयान किया मोहम्मद इब्ने फुज़ैल ने, और वो कहते हैं कि हमसे बयान किया उमारा इब्ने काका ने, और वो कहते हैं कि हमसे बयान मुझसे बयान किया हजरत अबू ज़ुरा ने, ये ताबेई हैं, और वो कहते हैं कि हमसे बयान किया हजरत अबू हुरैरा ने रज़ी अल्लाहु अन्हु व अन्हु। हजरत अबू हुरैरा इरशाद फरमाते हैं कि मुझसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दो जुमले हैं, कलिमा के माने जुमला, दो जुमले हैं ये अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। सवाल पैदा होगा कि जब अल्लाह को पसंद है, मालिकुल मुलूक को पसंद है, शहंशाह आलम को पसंद है, तो इसका मतलब यह है कि वो बहुत भारी भरकम होगा, आम बंदे की जबान से अदा होना मुश्किल होगा। जवाब दिया नहीं, खफी फटाने अलल लिसान, ऐसी बात नहीं है, जबान से तो आसानी से अदा हो जाते हैं। फिर इंसान के जहन में ये आएगा कि जो बात जो तस्वीर जबान से आसानी से अदा हो जाए तो उसका वजन तो हल्का ही होगा, तो उसका जवाब दिया नहीं, सती लता ने फिर मीजान के तराजू में वो बोझल होगा। ये दोनों कलमे कौन है जो तस्वीर में पढ़ने चाहिए? सब लोग याद कीजिए, मेरे साथ पढ़िए 3 मरतबे, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाह العظیم, सुभान अल्लाह العظیم, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाह العظیم, सुभान अल्लाह العظیم, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह العظیم, सुभान अल्लाह العظیم, सुभान। इसके माने है मैं अल्लाह की बहुत पाकी बयान करता हूं। ये मफूल मुतलक है, फिर इसका महजूफ है, और पूरा जुमला ये एक कौल के मुताबिक मुब्तदा मुअख्खर है, और गले बताने अभी बताने से पहले ये सारा का सारा खबर मुकद्दम है। दूसरा कौल इसके उल्टे है कि पहले जो है गले बताने अभी बतान आखिर तक फिर मीजान तक ये मुब्तदा है, और सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अलअज़ीम ये खबर है। गरज ये कि इन्हीं बातें मुझे नहीं करनी है, ये बताना है कि बंदा कहता है ए अल्लाह मैं आपकी खूब तस्वीर बयान करता हूं कि आप में कोई ऐब नहीं है। कि बंदा जब कहता है अल्लाह को कि आप में कोई ऐब नहीं है, तो अल्लाह बहुत खुश होते हैं, इतने खुश होते हैं कि इतने बोलने पे उनका नामे आमाल भर जाता है। वह भी हम नहीं, अल्लाह की हम्द के साथ मैं तस्वीर कर रहा हूं, यानी अल्लाह ताला सारी खूबियों के मालिक है, सारी अच्छी चीजें सारी अच्छी सिफतें परवरदिगार आलम में मौजूद हैं। फिर बंदा कहता है कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की पाकी बयान करते हैं, ये अल्लाह बड़े अजीम हैं, बहुत बड़े हैं,
तो अल्लाह बहुत खुश होते हैं इन दोनों जुमलों से। इसलिए हमें तस्बीह में इसी तस्बीह को पढ़ना चाहिए, खूब पढ़ना चाहिए। हजरत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने लोगों को बड़ी तलकीन फरमाई है इस तस्बीह के पढ़ने की। कभी भी हम घर पहुंचते हैं, हमारे बच्चे पढ़ करके मदरसे से घर जाते हैं, लोग पूछते हैं कि कोई अच्छी बात बता दीजिए मौलाना, मौली साहब कोई अच्छी बात बता दीजिए। तो मेरा मामूल है कि मैं बात अच्छी बातें बताता हूँ तो उनमें से ये भी बताता हूँ कि तस्बीह यही पढ़ा करो, क्या फायदा होगा? ये फायदा कयामत के दिन देखना, अभी मत देखो, ये इतनी बोझल है कि एक मरतबा पढ़ लोगे बेड़ा पार हो जाएगा। जबकि बंदा अपने सारे गुनाहों से तौबा करे, तौबा जरूरी है। यहीं पर मेरी बात पूरी हुई, वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मोहतरम मुअज्जज सरदार मेहमान छोटू सिंह आशा, हमरा हमार दुई बसर आगे हुजूरे परिचय एखे हल हुजूरे 1995 फारिग हो दारुल देवबंद थे से इफ्तार कर तस्दीब कर बर्तमान सेखान उस्ताद और हमें इनार दुई बसर पर फारिग हो 97 प्लस 98। जैक हमारे शुभलक्षण हमारा बड़ भाग्यवान जरा विश्वर मुखे आलोकित भलिकित उज्जवल नक्षत्र भूटा तारा दारुल देवबंद मद्रसार महाफिक महदिस एत सुंदर भावे आज के हमारे हादिस बुझाइलें। हमार मन होते हमें दारुल देवबंद दारुल हादिस कथा हमारे स्थितिगुल सामने भाषा हमें क्या हादिस पढ़त सुनतम आशा चिंता पढ़ात अवश्य हमार अंतरता दारुल देवबंद सीरकम এরকম লাগতেছে। সেই দারুল দেওবন্দের নুরানি বরকত আজ আমাদের আসাম তথা এই শালটা এলাকা খন্দ করবার আলাদা মারাজ পদ্মসার, এটা আমাদের জন্য খুব সৌভাগ্যবান। আজকে আমরা লাখ টাকা খরচ করে হুজুর আনতে পারতাম না, আমাদের সম্ভব হইত না, এটা আল্লাহর রহমত। আমার তৌফিক ইল্লা বিল্লাহ, যা আল্লাহর সদয় আল্লাহর মোহব্বত, ইশকে রসুল, রসুলের মোহব্বত, যে মোহব্বত নিয়ে উনি আমাদের এখানে আসছেন। আর এই বানাত মাদ্রাসার খতমে বুখারির সর্বশেষ হাদিস আপনাদের সামনে ব্যাখ্যা করলেন, আপনারা সবাই বুঝছেন। তো যাই হোক, আপনাদের জন্য সৌভাগ্য যে আপনারা আজকাল দারুল দেওবন্দের মাদ্রাসার শিক্ষকের ছাত্র হইতে পারলেন, এত সৌভাগ্যবান আপনারা। দারুল দেওবন্দের শিক্ষকের ছাত্র হইতে পারলেন আপনারা, আমরা বড় গৌরবিত উৎফুল্লিত যে আপনার সেই মাদর এবং দারুল দেওবন্দের সাথে আমরা জড়িত হয়ে গেলাম। এর থেকে সৌভাগ্যবান আমার মনে করে হইতে পারবো না আমরা। আল্লাহ যদি আমাদেরকে এই শুভ লক্ষণে এই মাদ্রাসার প্রতি সদয় সুদৃষ্টি রাখি, শারীরিক মানসিক দৈহিক আর্থিক বৌদ্ধিক সর্বক্ষেত্রে যখন মাদ্রাসার সাথে আমরা জড়িত থাকবো, নিশ্চয় আমরা আল্লাহর কাছে দাবি করতে পারবো কেয়ামতের মাঠে, যে আল্লাহ তোমার নবীর ইশারায় হওয়া মাদ্রাসার শিক্ষক আমাদের খারাপ ছিলেন, উনি খত বুখারি প্রোগ্রাম করে গেছেন, যে আল্লাহ তার তুফায় আমাদেরকে রাজাতে ধরে অনে দাও। যে কথা বললেন যে আল্লাহ তারা নকল ইবাদতের দ্বারা বান্দাকে বেহেস্ত দেবেন, এটা সেই নকল। আজ আমরা এনার ছাত্র সাগরী গতিকে আমরা যারা আল্লাহ নবীর হাদিস পর্যাপ্তভাবে মানার জন্য আমল করার জন্য চেষ্টা করি, আর আপনাদের সুদৃষ্টি সুনজর এই বানার মাদ্রাসা তথা এই সাজাদের ছেলেদের মাদ্রাসা দুইটা মাদ্রাসা আপনারা এখানে আমাদের, আমরা বড়ই গৌরবিত যে আমাদের এলাকায় কি নাই দিনের জন্য স্তম্ভ রয়েছে, একটা ছেলেদের মাদ্রাসা আর একটা তো মেয়েদের মাদ্রাসা, দুইটা মাদ্রাসা আল্লাহর দরবার আমরা করি কবুল হওয়া মনে করি। আর আল্লাহ যেন কবুল করে আমাদের এলাকার জন্য গৌরব করিয়াই আনে, তৎসঙ্গে আমাদের জন্য দাদাতে দরিয়া বানায়, আমরা যেন সবাই যেন সুনজরে দুইটা মাদ্রাসার প্রতি আমরা লক্ষ্য রাখি। আর এখন ইনশাল্লাহ
আমার বড় মত কিছু নাই এখন হুজুরে দোয়া করবে আর দোয়ার শেষে কেউ যাবেন না অনুরোধ আপনাদের জন্য বহুত মেহনত করিয়া আপনাদের দেওয়া অর্থ বিনিময়ে আমরা একটা খানা ব্যবস্থা করেছি কেউ খানা না নিয়ে যাবেন না আর যারা বসে আছেন বসে থাকবেন এখন আপনার হাতে প্যাকেজ দেওয়া হবে আর যারা বাইরে আছেন তারা প্যান্ডেল ভিতরে আসবেন বাইরে দেওয়া হবে না অসুবিধা হবে গুণ্ডগোল হবে থেকে আপনারা সবাই ভিতরে আসবেন ভিতরে সুন্দরভাবে সুস্থভাবে দেওয়া হবে আর কেউ না খেয়ে না নিয়ে যাবে না ইনশাআল্লাহ এখন আমাদের হুজুর দোয়া করবেন ইনশাআল্লাহ সবাই আমাদের বিশেষ করে মেয়েদের জন্য দোয়া করবেন মাদ্রাসার জন্য দোয়া করবেন যে আপনারা এগারোটি মেয়ে আমার আলিম হয়ে গেলেন তাদের দাম্পত্য জীবন ইহকাল ও পরকাল যেন সুখময় হয় আল্লাহ তাদের জড়িয়ে প্রত্যেকটা এলাকায় এক একটা মক্ত মাদ্রাসার ব্যবস্থাপনা করবে তাদের উশিরা যেন আমাদের সুসন্তান ধীরে ধীরে ইসলামের আলোতে আলোকিত হয় ও আপনার আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন भाइयो तकरीर को मुख्तसर करने के लिए मैं बहुत सी चीज़ों को छोड़ दिया एक वाजिब चीज़ को भी छोड़ दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं मन लम यशकुरिन नास लम यशकुरिल्लाह जिसने इंसान का शुक्र नहीं अदा किया वो अल्लाह का भी शुक्रिया नहीं अदा करेगा तो मैं इस इदारे का शुक्रिया अदा करता हूँ जिस इदारे ने मुझे बुलाया और ख़ास तौर से इदारे के मोहतरम जनाब मौलाना महबूब आलम साहब कासमी महबूबुर रहमान साहब कासमी और उनके दोस्त मौलाना रशीद अहमद साहब कासमी इनका मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ और भाइयों आपको भी शुक्रगुजार होना चाहिए कि उन्होंने दीन की बात आप तक पहुँचाने के लिए इतना बड़ा जलसा किया है और सिर्फ जलसा नहीं किया है इदारा कायम किया है इदारा चला रहे हैं वो दीन बांटने के लिए कौम पैसे देती है चंदा देती है तो ये मदरसा कौम को इल्म देता है तलबा पढ़ते हैं तालिबात पढ़ती हैं कौम का फ़ायदा होता है इस्लाम का फ़ायदा होता है याद रखो भाइयों आज मुल्की हालात में आपके यहाँ की कितनी बुरी हालत है इन हालतों में ईमान की हिफाजत कहाँ हो रही है सिवाय मस्जिद और मदरसे के कहाँ ईमान की हिफाजत हो रही है इसलिए आप सारे हजरात को मदरसों को मजबूत करने की कोशिश करनी चाहिए और जो मदरसा जैसा भी हो उसकी मजबूती के लिए अब अल्फाज भी मेरे पास नहीं उसके इस्तेकाम मजबूती के लिए आपको जितनी कोशिश है वो करनी चाहिए इस मदरसे के लिए भी आपको साथ देना चाहिए जबान से भी साथ देना चाहिए अपने अमल से भी साथ देना चाहिए और अगर पैसे हैं तो दो चार पैसे से भी साथ देना चाहिए आप करते हैं लेकिन मैं आपके शुक्रिये को बोलना चाह रहा हूँ और आपकी तरफ से मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप सब लोग कहाँ कहेंगे मैं ही कह देता हूँ आपकी तरफ से कि मोहतरम साहब आपका शुक्रिया कि आपने जलसा किया दीन की बातें सुनी और हम दुआ में शरीक हुए الحمد لله الحمد لله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك
ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا غاية رغبتنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا يا أرحم الراحمين ولا تسلط علينا من لا يرحمنا يا أرحم الراحمين ولا تسلط علينا من لا يرحمنا يا أرحم الراحمين اے اللہ ہم گنہگار ہیں اے اللہ ہم خطاکار ہیں اے اللہ ہم سیاہکار ہیں اے اللہ ہم بد کردار ہیں اے اللہ ہم بد اعمال ہیں اے اللہ ہم بدکار ہیں اے اللہ ہم نے دن کے اجالے میں بھی گناہ کیے ہیں اے اللہ ہم نے رات کی تاریکیوں میں بھی گناہ کیے ہیں اے اللہ بہت سے گناہ جان کر ہو گئے ہیں اے اللہ بہت سے گناہ انجانے میں ہو گئے ہیں اے اللہ ہم نے ہاتھوں سے بھی گناہ کیے ہیں اے اللہ ہم نے پیروں سے بھی گناہ کیے ہیں اے اللہ ہم نے جسم سے بھی گناہ کیے ہیں اے اللہ ہمارے دل نے بھی گناہ کیے ہیں اے اللہ ہماری سوچ اور فکر نے بھی گناہ کیے ہیں اے اللہ ان کے علاوہ بہت سارے گناہ ہیں اے اللہ جو آپ کے علم میں ہیں اے اللہ جو کرامن کاتبین نے لکھ کر کے رکھ رکھے ہیں اے اللہ ان سارے گناہوں سے ہم معافی چاہتے ہیں اے اللہ ان سارے گناہوں سے ہم معافی چاہتے ہیں اے اللہ ان سارے گناہوں سے ہم معافی چاہتے ہیں اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے اے اللہ ہماری خطاؤں کو درگزر فرما دیجئے اے اللہ ہمارے گناہ معاف فرما کر کے روئے زمین سے عذاب کو ہم سے ٹال دیجئے اے اللہ ہماری نسلوں سے عذاب کو ٹال دیجئے اے اللہ مصیبتوں کو ٹال دیجئے اے اللہ ظالمانہ قوانین کو ٹال دیجئے ختم فرما دیجئے اے اللہ ظالمانہ قوانین کو ختم فرما دیجئے اے اللہ ہم ضعیف ہیں اے اللہ ہم کمزور ہیں اے اللہ لیکن آپ بہت مضبوط ہیں اے اللہ آپ قوی ہیں اے اللہ آپ قہار ہیں اے اللہ آپ جبار ہیں اے اللہ آپ عزیز ہیں اے اللہ آپ کبیر ہیں اے اللہ آپ علی ہیں اے اللہ آپ عظیم ہیں اے اللہ آپ کی طاقت کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا اے اللہ ہمارے جو دشمن سے آپ مقابلہ فرما لیجئے اے اللہ ہمارے دشمن کو پسپا کر دیجئے اے اللہ اسلام کے دشمنان اے اللہ جن کی قسمت میں ایمان ہے اے اللہ ایمان دے دیجئے ضرور دے دیجئے اے اللہ جن کی قسمت میں ایمان نہیں ہے اے اللہ انہیں کیفر کردار تک پہنچا دیجئے اے اللہ انہیں عذاب میں مبتلا کر دیجئے اے اللہ اے اللہ ان کو مصیبتوں میں مبتلا کر دیجئے اے اللہ ان کی بری تدبیروں کو ان کے خلاف کر دیجئے اے اللہ ان کی بری تدبیروں کو ان کے خلاف کر دیجئے اے اللہ ہماری آگے سے حفاظت فرمائیے اے اللہ ہماری پیچھے سے حفاظت فرمائیے اے اللہ ہماری اوپر سے حفاظت فرمائیے اے اللہ ہماری نیچے سے حفاظت فرمائیے اے اللہ ہمارے دائنے سے حفاظت فرمائیے اے اللہ ہمارے بائیں سے حفاظت فرمائیے اے اللہ ہمارے اوپر فضل فرمائیے اے اللہ ہمارے اوپر فضل فرمائیے اے اللہ ہمیں ایمان کا نور عطا فرما دیجئے اے اللہ ایمان کا نور ہمارے آگے بھی ہو ہمارے پیچھے بھی ہو ہمارے دائیں بھی ہو ہمارے بائیں بھی ہو ہمارے اوپر بھی ہو ہمارے نیچے بھی ہو اے رب رحم فرما اے رب کرم فرما اے رب رحم فرما اے رب کرم فرما اے اللہ بہت سے بندے ایسے ہیں اے اللہ جن کو ظالمانہ طور پر جیلوں میں بند کر دیا گیا ہے اے اللہ جیل نہیں ہے وہ جہنم میں بند کر دیا گیا ہے اے اللہ دنیا میں جو ہمارے لیے جیل بنا رہے ہیں جو جہنم بنا رہے ہیں اے اللہ ان سے آپ انتقام لے لیجئے اے اللہ ان کے لیے آپ جہنم بنا دیجئے اے اللہ ان کو آپ جہنم میں ڈال دیجئے اے اللہ دنیا میں ان کی
तकदीरों को उल्टी कर दीजिए। ऐ अल्लाह ये हमारे दुश्मन हैं, ऐ अल्लाह ये इस्लाम के भी दुश्मन हैं, ऐ अल्लाह आपकी किताब के दुश्मन हैं, ऐ अल्लाह आपके आपके नबी के दुश्मन हैं। ऐ रब हमारे ऊपर करम फरमा, ऐ अल्लाह पूरी कायनात के मुसलमानों पर करम फरमा, ऐ अल्लाह पूरी कायनात के मुसलमानों को मुत्तहिद फरमा, ऐ अल्लाह उनका कोई मुत्तहिदा कायद अता फरमा, ऐ अल्लाह कमजोर इस्लाम को मजबूत फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह कमजोर मुसलमान को मजबूत फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह दीन की तौफीक दीजिए, अमान की तौफीक दीजिए, ऐ अल्लाह हमें एक कर दीजिए, हमें नेक कर दीजिए, ऐ अल्लाह हमें मस्जिदों से करीब कर दीजिए, ऐ अल्लाह हमें मस्जिदों से करीब कर दीजिए, ऐ अल्लाह हमें हुजूर की सुन्नतों से करीब कर दीजिए, ऐ अल्लाह हमें तस्बीह से करीब कर दीजिए, इस्तिग़फ़ार से करीब कर दीजिए, ऐ अल्लाह हमें सजदों से करीब कर दीजिए, ऐ अल्लाह हमें नमाजों से करीब कर दीजिए, ऐ अल्लाह हमें उस हर उस अमल से करीब कर दीजिए जिस अमल में आपकी रजामंदी है, ऐ अल्लाह हमें उस हर उस अमल से बचा लीजिए जिनमें आपकी नाराजगी है। ऐ अल्लाह हम आपकी पनाह चाहते हैं, ऐ अल्लाह हम आपका सहारा चाहते हैं, ऐ अल्लाह हम कसरत के बावजूद भी कोई ताकत नहीं रखते हैं, ऐ अल्लाह हम अफराद की कसरत के बावजूद भी कोई ताकत नहीं रखते हैं कि हम हम इस्लाम के दुश्मनों से मुकाबला कर सकें। ऐ परवरदिगार आपकी ताकत बहुत बड़ी ताकत है, ऐ अल्लाह इस मुल्क में जमहूरी कानून, ऐ अल्लाह ये अमन का बाइस है, ऐ अल्लाह ज़ाहिरी तौर पर बकाए बाहम का बाइस है, ऐ अल्लाह इस मुल्क की जमहूरियत की हिफाजत फरमाइए, ऐ अल्लाह इस मुल्क की जमहूरियत की हिफाजत फरमाइए, जमहूरी कवानीन की हिफाजत फरमाइए, ऐ अल्लाह इस खुसूसन इस इलाके के मुसलमानों पर रहम फरमाइए, ऐ अल्लाह इस इलाके के मुसलमानों पर रहम फरमाइए, ऐ अल्लाह इस इलाके के मुसलमानों पर रहम फरमाइए, ऐ अल्लाह हम बहुत सी चीज़ें मांगना चाह रहे थे, ऐ अल्लाह इन हालात की वजह से मेरे दिमाग से बहुत सारी चीज़ें गायब हो गई हैं, ऐ रब वो सारी चीज़ें अता फरमा दीजिए जो हम मांगना चाह रहे हैं लेकिन मांग नहीं सके। ऐ परवरदिगार जो औलाद के तालिब हैं उन्हें औलाद अता फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह जो माल के तालिब हैं उन्हें माल अता फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह जो बेटियों के तालिब हैं उन्हें बेटियां इनायत फरमाइए, जो बेटों के तालिब हैं उन्हें बेटे इनायत फरमाइए, ऐ अल्लाह जो लोग ऐ अल्लाह अमन के तालिब हैं उन्हें अमन अता फरमाइए, ऐ अल्लाह जो इल्म के तालिब हैं उन्हें इल्म अता फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह जो आदमी जो तमन्ना लेकर के इस मजलिस में बैठा है, ऐ अल्लाह हर एक की तमन्ना आप जानते हैं, हर एक के दिल की हालत को आप जानते हैं, ऐ अल्लाह मर्दों की हालत भी जानते हैं, औरतों की हालत भी जानते हैं, ऐ अल्लाह सबके दिलों की तमन्ना पूरी फरमा लीजिए, ऐ अल्लाह सबकी ख्वाहिशों को कबूल फरमा लीजिए, ऐ अल्लाह सबकी तमन्नाओं को पूरी फरमा लीजिए, ऐ अल्लाह जो तालिबात पढ़ी हैं ऐ अल्लाह उन सबको कबूल फरमा लीजिए, ऐ अल्लाह उन सबको नेक बना दीजिए, ऐ अल्लाह उनको नेकी का मरकज बना दीजिए, ऐ अल्लाह नेकी फैलने का जरिया बना दीजिए, ऐ अल्लाह जो उलमाए किराम आए हैं ऐ अल्लाह इन सब की तमन्नाओं को भी पूरा फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह इन सब की ख्वाहिशों को भी पूरा फरमा दीजिए, ऐ दाता आपके पास सब कुछ है, आपके अलावा किसी के पास कुछ भी नहीं है, ऐ अल्लाह हमारे यकीन को मजबूत फरमा दीजिए, हमारे ईमान को मजबूत फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह बहुत से लोग बीमार हैं उन्हें शिफा याबी अता फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह दारुल देवबंद के शेखुल हदीस हजरत मुफ्ती सईद अहमद साहब पालनपुरी की तबीयत नासाज है, ऐ अल्लाह बड़े आजिज़ाना हम सवाल करते हैं, ऐ अल्लाह आपसे दुआ करते हैं, ऐ अल्लाह मुकम्मल शिफा अता फरमा दीजिए, सर से पैर तक की बीमारी को खत्म फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह हजरत मौलाना कमरुद्दीन साहब दाऊद का तो उनकी तबीयत नासाज है, ऐ अल्लाह उनको भी मुकम्मल शिफा अता फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह कई लोगों ने आकर के कहा कि हमारे फला की तबीयत नासाज है, फला की कई जरूरत है, फला जरूरत है, ऐ अल्लाह सब बीमारों को शिफा अता फरमाइए, ऐ अल्लाह सबकी तमन्नाएं पूरी फरमाइए, ऐ अल्लाह हमारे हमारी मगफिरत फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह इस मजलिस में हमारी मगफिरत फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह हमारी मगफिरत फरमा दीजिए, ऐ रब हमारी मगफिरत फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह आप नहीं को माफ करेंगे तो हम किसके पास जाएंगे, ऐ अल्लाह आपका दर छोड़ करके हम किसके पास जाएंगे, ऐ अल्लाह हमें माफ कर दीजिए, ऐ अल्लाह बार बार हमें माफ़ फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह हम गुनाहों के जरी हो गए हैं, ऐ अल्लाह हमारा दिल सख्त हो गया है, हमारे दिलों को नरम फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह हमें मुकम्मल तौर पर माफ़ फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह हमारी खताएं दरगुजर कर फरमा दीजिए, ऐ अल्लाह
और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे अमल करना आसान फरमा दीजिए। ऐ अल्लाह हुजूर की शिफात नसीब फरमा दीजिए। ऐ अल्लाह हुजूर के हाथों जामे कौसर इनायत फरमा दीजिए। ऐ अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे के नीचे हमारा हश्र फरमाइए। ऐ अल्लाह अर्श की बरकत से दुआओं को कबूल कर लीजिए। ऐ अल्लाह कुर्सी की बरकत से दुआओं को कबूल कर लीजिए। ऐ अल्लाह खाने काबा की बरकत से दुआ को कबूल कर लीजिए। ऐ अल्लाह बैतुल मामूर की बरकत से दुआ कबूल कर लीजिए। ऐ अल्लाह पैगंबर खुदा की सुन्नत की बरकत से हुजूर के रोजे की बरकत से हुजूर की जात की बरकत से दुआ कबूल फरमा लीजिए। ऐ अल्लाह हुजूर की ये हदीस शरीफ जो पढ़ी गई है ऐ अल्लाह इसकी बरकत से दुआ कबूल फरमा लीजिए। ऐ अल्लाह दुआ कबूल फरमा लीजिए। ऐ अल्लाह हम वो सब कुछ वो सारे खैर मांगना चाहते हैं जो हुजूर ने आपसे मांगे थे। ऐ अल्लाह उन सारे शुरूर से हम पनाह चाहते हैं जिनसे हुजूर ने पनाह चाही है। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।